मेरा नाम सुल्तान खोखर है। पेशे के हवाले से टीचर हूँ। सादकाबाद में रहता हूँ। पहले मैं मोरों का काम कर रहा था, लेकिन अब फीजेंट पे काम करना शुरू किया है। मैंने प्रोफेसर अब्दुर्रहमान साहब से, जो अटक कॉलेज में हैं, उनसे बर्ड्स मंगवाए हैं। बहुत ही ए ग्रेड, बहुत ही अच्छे और ख़ूबसूरत बर्ड्स उन्होंने भेजे हैं, और इंशाअल्लाह उम्मीद है वो इस सीज़न में ज़रूर ब्रीड करेंगे। मैंने लेडी एमरेट और रेड गोल्डन जो है उसका 2 जोड़े मंगवाए हैं। मैं आपको जो हैं 2 जोड़े प्रोफेसर अब्दुर्रहमान साहब, जो कि अटक में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, उनसे मंगवाए हैं। बड़े ही नायाब किस्म के, बड़े खूबसूरत ए ग्रेड, बड़ी अच्छी ब्लड लाइन के उन्होंने बर्ड्स मुझे भेजे हैं। जैसे उन्होंने मुझे वीडियो में दिखाई वही बर्ड्स भेजे हैं, कोई दूसरा बर्ड नहीं भेजा। और आप देखेंगे, मैं अभी आपको अपने बर्ड्स दिखाता हूँ। बड़े हेल्दी, एक्टिव, हालांकि इतना लंबा अटक से सादकाबाद लंबा सफ़र करके आए, लेकिन बहुत ही फंटास्टिक हैं। ये ईमानदार शख्स हैं, और अब दिल चाह रहा है कि हम इनसे और भी बर्ड्स मंगवाएं हैं, क्योंकि अक्सर ऐसे होता है कि जो लोग दिखाते हैं वो होता नहीं है। लेकिन ये आप मुझसे इत्तेफाक करेंगे मेरे बर्ड्स देखकर। आइए हम आपको बर्ड्स दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मास्टर सुल्तान खोखर है, सादकाबाद से ताल्लुक़ है, और मैं जो है वो सादकाबाद में रहता हूँ। पेशे के हवाले से 2 जोड़े, एक लेडी एमरेट का और एक रेड गोल्डन का, प्रोफेसर अब्दुर्रहमान साहब, जो कि अटक में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, उनसे मंगवाए हैं। जो कुछ उन्होंने मुझे दिखाया वही कुछ भेजा। आप ये बर्ड्स को देख सकते हैं। मैं आपको क्लोज़ करके भी दिखाता हूँ कि ये उन्होंने मुझे बर्ड्स भेजे हैं, और जो उन्होंने मुझे दिखाए आप देख सकते हैं। बड़े ही ए ग्रेड, ये लेडी एमरेट का नर खड़ा है, और इतना लंबा सफ़र करके आने के बावजूद आप देख सकते हैं कि ये रेड गोल्डन का नर है, एक रेड गोल्डन की मादी है, और 2 जो है लेडी एमरेट की मादियाँ हैं। मेरे अज़ीज़, यकीनन मुझे बड़ा मज़ा आया है कि मैंने इनसे जो मंगवाया वही इन्होंने मुझे भेजा है। आप भी ज़रूर इनको देखें, ये जो कुछ दिखाते हैं। अगर आपको भी इस तरह अच्छे बर्ड्स चाहिए तो इस नंबर पे कॉल करें 0300 967 3126।